ये आप मुँह से इसको दाने खिला रहे हैं। नाज़रीन देखिए हैरत अंगेज़। ओए होए होए ये हो! मोहब्बत है। उड़ता भी है अगर तो थोड़ी देर के बाद वापस इनके पास जो है इनके कंधे पे बैठता है और ये कहते हैं कि ये क्या कर दिया ओए कबूतर। अभी इसके अंदर जो है ना दाना नहीं है, ये इसलिए घूम के चक्कर लगा के आ जाता है। अभी मैं इसको फुल दाना खिलाऊंगा, ये कहेगा आओ मुझे पकड़ने के लिए। अच्छा यानी कि इसके साथ आपने अवाम वाला सलूक करना है, यानी कि इसको रजाना नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे। जब ट्रेन हो गया फिर आपने इसको उड़ाना है तो आप इसको रश में भी उड़ा सकते हैं मोटरसाइकिल के ऊपर। रश में भी, सही। ट्रैफिक में भी हो जाएगा, जितना मर्जी ट्रैफिक। जितना मर्जी ट्रैफिक हो। तो वैसे नॉर्मली ये अब यहाँ से कराची कितनी देर में पहुँच जाएंगे? नॉर्मली अगर कबूतर ने रास्ता देखा हुआ है या ये समझदार है तो ये तकरीबन 2.5 से 3 घंटे लेगा। 2.5 से 3 घंटे में मुल्तान से कराची? 2.5 से 3 घंटे लेगा। एड तो बुलेट ट्रेन। रास्ते में अगर कोई इनको हीरोइन नजर आ जाए, कबूतरी नजर आ जाए, फिर भी डी ट्रैक हो जाता है। नहीं नहीं, ये अपने सफ़र के लिए ये जो है ना रवाना होते हैं तो फिर अपने सफ़र पे ही आते हैं। आप पहचान लेते हो? जवाब तो दो यार। मैं तेरा इंटरव्यू लेना है। अभी गुस्सा कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अहमद काशिफ है और आप देख रहे हैं वक्त अपडेट। बड़ा ही प्यारा कबूतर उधर नहीं जाना अभी। ये कबूतर इस वजह से वैसे भी खैर माशाल्लाह बहुत मासूम होते हैं, बड़ा प्यारा कबूतर। क्या हाल है तुम्हारे? और इधर मेरे पास क्यों नहीं आ रहे? ये कबूतर है। हम आए थे यहाँ पार्क में घूमने फिरने और यहाँ पर हमें मिले हैं ये। आपका नाम क्या है? अरसलान। अरसलान साहब हमें मिले हैं और ये माशाल्लाह कबूतर जो है उन्होंने कंधे पे बिठाया हुआ था। इसको वो छोड़ते हैं और ये उड़ता नहीं है, उड़ता है तो फिर वापस इनके पास आ जाता है। ज़रा इसको मेरे पास तो बुलाएं। इधर आ जाओ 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 आ जाओ। देखा ये नहीं आता। अच्छा ये माशाल्लाह मैंने इन बड़ा देख के हैरान हुआ हूँ कि ये कबूतर जो है वो इन्होंने प्यार से अपने पास रखा हुआ था माशाल्लाह। वैसे भी बहुत प्यारे होते हैं कबूतर। तो ये कबूतर को छोड़ते हैं हवा में और कबूतर जो है वो इनसे दूरी नहीं होता। ये उड़ता भी है अगर तो थोड़ी देर के बाद वापस इनके पास जो है इनके कंधे पे बैठता है और ये कहते हैं कि ये इसको लेकर अपने साथ। ओए ये क्या कर दिया ओए कबूतर, मेरे सारे तूने कपड़े खराब कर दिए हैं ओए। गुस्सा कर गया ये। गुस्सा कर दिया, इंतकाम लेते हो हमसे। अच्छा जी इनसे ज़रा गपशप लगाते हैं, ये क्या है? कैसे हैं अरसलान साहब, आप ठीक है? ठीक, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाएं। अच्छा मुझे ये बताएं ये क्या है, इसका शौक क्या है, इसको क्या कहते हैं इस शौक को? पहले तो अब ये बताएं। इस शौक को जज्बा कहते हैं और एक लगन होती है वो है इनके साथ। ठीक है, एक जज्बात होते हैं जो इनके साथ हम शेयर करते हैं कि ये देखें कितने हमारे साथ जो है ना मुखलिस होते हैं ये। अच्छा मैंने देखा है आप कबूतर को छोड़ते हैं और उसके बाद ये पलट के फिर वापस आ जाता है। अगर इसको एक नंबर कैसे छोड़िएगा, ये देखें। वाह वाह माशाल्लाह। नाम रखा हुआ है, नाम इसका रखा हुआ है शूटर। शूटर? हाँ जी। इतना मासूम सा प्यारा सा ये कबूतर, इसका नाम शूटर रख दिया। ये बहुत खतरनाक नस्ल है। शूटर है, ये आ जाएगा। कबूतर नाजरीन उड़ गया ना, करो नहीं कर। हाँ चलो करो करो करो। कबूतर गया है उड़ और ये वापस इनके पास नाजरीन वापस से आ चुका है। क्या बात है जनाब। अच्छा तो ये वाला कबूतर मियाँ कहाँ गए थे? ये अभी गुस्सा कर रहा है। किधर गए थे? ये अभी कर रहा है गुस्सा क्योंकि ये कभी किसी के हाथ में नहीं दिया इसलिए। अच्छा इसको अब यानी कि ये मेरे पास आए तो इसको गुस्सा आ गया। हाँ जी हाँ जी, ये देखें अभी ये इंतकाम ले रहे हो? इतने पाले कबूतर हो के इंतकाम लेते हो यार, इतने तो प्याले हो आप। ये देखो। अच्छा भाई तो अपने मालिक के पास ही रहे यार, जहाँ भाई जा। अच्छा जी मुझे फिर बताएं कि ये इसको कैसे ट्रेन करते हैं, इसकी उम्र कितनी है, कितना वक्त लगता है? ये इस टाइम 40 दिनों का है और तकरीबन इसको टाइम ज़्यादा नहीं लगता। एक मंथ जब 40 दिनों का हो जाए ना उसके बाद 1 मंथ और लेता है। उसके बाद ये फुल ट्रेनिंग में आ जाता है। फुल जो है ना इसको पता चल जाता है कि मैंने मालिक के साथ कितना और किस तरह चलना है और मालिक ने मेरा क्या कहना है इस टाइम, और इस टाइम मुझे दाना देना है। मुझे आप ये बताएं कि आप इसको ट्रेन करते कैसे हैं और क्या ये कोई ख़ास किस्म की नस्ल होती है? ये ख़ास किस्म की नस्ल नहीं होती, वो आपकी अपनी मर्ज़ी है। आप जौन सी भी नस्ल के कबूतर ले सकते हैं। आम भी कबूतर ट्रेन हो जाते हैं और जंगली भी हो जाते हैं। इस पर मोहब्बत है और इसको अक्सर जो है ना फीड वगैरह ना किसी दबी वगैरह से कराते हैं और मैं इनको फीड करवाता हूँ मुंह से। ये देखो शूटर है, ये देखो ये ऐसे मैं इनको फीड करवाता हूँ। छोटा बच्चा ऐसे पालते हैं तो तकरीबन 25 दिन का होता है जब हम इसे उठाते हैं। रोज़ाना सुबह शाम जो है ना चने देने पड़ते हैं भीगे हुए, रात भिगो के रखते हैं। सुबह इनको 25-25 सुबह 25 शाम।
चने 25 चने गिन के देने पड़ता है इनके जे 21.5 22 23 हो जाए तो फिर कोई टेंशन नहीं है। रात को भिगोने हैं चने, किसी भी टाइम भिगो दें। सुबह जिस तरह देखें, ये जो है ना इसका पोटा इधर होता है, पोटे में देखना है आपने चने हैं या नहीं हैं। अगर नहीं है तो फिर इसको चने खिला देने हैं। अगर इधर इतने सा भी हैं ना, थोड़े से भी, या महसूस हो जाएगा आपको, अगर हैं तो फिर नहीं देने, फिर देंगे तो ख़राब हो जाएगा कबूतर। हाँ जी, खराब हो जाएगा मतलब बिगड़ जाएगा, हाँ जी, बिगड़ जाएगा, आपकी बात नहीं सुनेगा। फिर उसके बाद चकली कपूर बन जाएगा। हाँ जी, ये फिर आपको भगाएगा। भगाएगा क्या मतलब? ये आगे आगे होगा, आप इसके पीछे पीछे होंगे। मतलब उसी सियासतदान बनने। अभी इसके अंदर जो है ना दाना नहीं है, ये इसलिए घूम के चक्कर लगा के आ जाता है। अभी मैं इसको फुल दाना खिलाऊंगा, ये कहेगा आओ मुझे पकड़ने के लिए। अच्छा, यानी कि इसके साथ आपने अवाम वाला सलूक करना है, यानी कि इसको रजाना नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे है। अगर जिस तरह के आपने बात किया आवाम वाला सलूक, वैसे ही है। अच्छा, मुझे ये बताएं, जब ये ट्रेन हो जाता है कितने अरसे के में ये ट्रेन हो जाता है और ये क्या क्या कुछ कर सकते हैं? ये 3 मंथ में फुल ट्रेन हो जाता है। फिर आप इसको बाइक के साथ उड़ा सकते हैं, फुल रश में भी उड़ा सकते हैं। जितना भी रश हो, आप आवाज़ देंगे ये आपके ऊपर ही आएगा, ये किसी और के ऊपर नहीं जाएगा। और दूसरी बात इनकी खासियत ये है, ये तकरीबन 100 बंदों में भी अपने मालिक को पहचान लेता है। रश जितना भी हो, अपने मालिक को पहचान लेता है। अच्छा जी, हैं, आप पहचान लेते हो? जवाब तो दो यार। मैं तेरा इंटरव्यू लेना है। अभी गुस्सा कर रहा है। असल में ना इसने कभी इंटरव्यू, आपने कभी इंटरव्यू दिया? नहीं। ये कहता जी मैंने कभी इंटरव्यू नहीं दिया। अच्छा, मुझे ये बताएं, जब ट्रेन हो गया फिर आपने इसको उड़ाना है तो आप इसको रश में भी उड़ा सकते हैं, मोटरसाइकिल के ऊपर? रश में भी, सही है। ट्रैफिक में भी उड़ जाएगा, जितना मर्जी ट्रैफिक। जितना मर्जी ट्रैफिक हो। अच्छा, वहाँ पर ट्रैफिक तो होगी, लेकिन ये फिर उसमें से अपना रास्ता कैसे तलाश करता है और किसी के साथ खुदा ना खास्ता एक्सीडेंट तो नहीं होता? नहीं एक्सीडेंट नहीं होता, इस तरह नहीं होता। ये ऊंचा ही हो, जब कोई गाड़ी आ रही हो या मोटरसाइकिल आ रहा हो, ये ऊंचे हो जाते हैं थोड़ा सा। मालिक को देखते रहते हैं मालिक किधर जा रहा है। जब मालिक साइड से निकल जाता है, फिर ये ऊपर से नीचे आ जाते हैं, बराबर आ जाते हैं। अच्छा, आप कहाँ कहाँ इसको लेके फिरते रहे हैं अब तक? अभी तक तो सिर्फ ट्रेनिंग के लिए पार्क में लेके आए हैं, क्योंकि इसकी ट्रेनिंग अब जारी है। अभी ये तकरीबन 40 दिन का हुआ है, ठीक है। इसके न्यू इससे पहले आपने कितने कबूतर जो है वो ट्रेन किए हुए हैं, और सबसे प्यारा अच्छा कबूतर जिसके करतब याद हो? इसके पहले एक मुल्तानी बच्चा था, मशहूर था, मुल्तान का किंग था वो, माशाल्लाह से बहुत अच्छा मशहूर कबूतर था वो। उसने तो बहुत ही माशाल्लाह करतब दिखाए हैं। अपने कचहरी रोड पे भी बहुत अच्छा उड़ा है वो, और रश में, मेन रश में उड़ता था। जिधर भी उसको मैं लेके गया हूँ बहुत अच्छे उसने पहचान, पार्क में भी बहुत अच्छी पहचान रखता था वो। मेरे से दूर भी चला जाता था, मैं आवाज़ देता था, मेरे पास ही आ जाता था जी। अच्छा, ये आप बता रहे थे उस वक्त कि ये कोई ख़ास नस्ल ऐसी है कि अगर आप इसको इस्लामाबाद, लाहौर, कराची छोड़ दें तो ये कितने घंटे में पहुंचते हैं? जी, ये रेसर पिजन है, ठीक है। इनको जो है ना लॉफ्ट पिजन भी कहते हैं। लॉफ्ट पिजन का मतलब है ये जो है ना पिंजरे में रहते हैं, और जब उड़ते हैं आते ही पिंजरे में चले जाते हैं, पिंजरे में ही दाना खाते हैं। इनका एक टाइम का हिसाब होता है, एक टाइम इनका जो है ना तय किया जाता है कि इस टाइम में ये घर आ जाएंगे। तकरीबन अगर 500 किलोमीटर का सफ़र है ना, इनके तकरीबन जितने घंटे ये कम लगाएंगे, जितना टाइम कम लगाएंगे, उतना अच्छा इनका ये ना रिस्पॉन्स होगा। हाँ जी। अच्छा, तो वैसे नॉर्मली ये अब यहाँ से कराची कितनी देर में पहुँच जाएंगे? नॉर्मली अगर कबूतर ने रास्ता देखा हुआ है या ये समझदार है तो ये तकरीबन 2.5 से 3 घंटे लेगा। 2.5 से 3 घंटे में मुल्तान से कराची? जी, 2.5 से 3 घंटे लेगा। एडा तो बुलेट ट्रेन है। नस्ल में है, अगर होंगे आम ताम नस्ल, फिर वो कहीं कहीं स्टे करेंगे, बैठेंगे, बैठने के बाद वो शाम में चाय पानी पीते जाएंगे, फिर वो कबूतर बेकार हो जाते हैं। अच्छा हाँ जी। अच्छा, रास्ते में अगर कोई इनको हीरोइन नज़र आ जाए, कबूतरी नज़र आ जाए, फिर भी डी ट्रैक हो जाता है? नहीं, ये अपने सफ़र के लिए ये जो है ना रवाना होते हैं, तो फिर अपने सफ़र पे ही आते हैं। वाह भाई वाह, क्या बात है। मंजिल की तरफ गामजम रहने वाले ये कबूतर नन्हे मियाँ, आ जा यार सुलह कर ले यार, तेरी मेहरबानी। आ जाओ। मुझे ये बताओ नाम क्या है? भाई यार ये तो गुस्सा ही कर गया बहुत ज़्यादा। अच्छा, दूसरा मुझे ये बताइएगा कि आपके पास और कौन कौन से इतने कबूतर हैं? ये क्या आप सेल भी करते हैं? क्या भी करते हैं, सेल भी करते हैं? कितने में? मेरे पास हाई फ्लायर भी हैं, और रेसर भी हैं, और रंगदार भी हैं। मुख्तलिफ प्राइस होते हैं। जिस तरह रेसर के बच्चे हमारे पास निकलते हैं, हमारे मुख्तलिफ लोग हैं जो हमारे से लेते हैं, मोहब्बत करने वाले भाई हैं, हमसे लेते हैं। पेशावर से हो गए, इस्लामाबाद से हो गए, लाहौर से हो गए, कराची से, सिंध, सखर, ये सारी जगह पे जो है ना अपने जो है ना कितने में सेल होते हैं? तकरीबन 8,000 का बच्चा चला जाता है, 10,000 का चला जाता है। हाँ जी। कितने दिनों का?
अब ये जैसा है तकरीबन 40 दिन का, इसके बाद जो है 1 महीना इसको ट्रेनिंग देंगे। अक्सर इससे उम्र में भी ले लेते हैं। कितने में, कम से कम कितने में सेल होता है, ज़्यादा से ज़्यादा? कम से कम 3500 3000 और ज़्यादा से ज़्यादा 15,000 20,000 25,000, उससे ऊपर भी चले जाते हैं। शौक़ की बात, कि वो नस्ल भी देखी जाती है और नस्ल में और शौक़ की बात होती है, अगले को जिस तरह जैसे शौक़ हो। और ये देखें, ये हाथ पे ऐसे दाना खाते हैं। अक्सर जो है ना मुंह से ना खिलाएं तो फिर उनको ना हाथ से खिलाना पड़ता है। ये दाना मैंने लिया हुआ है, ठीक है, ये इस तरह। और दाने में भी इनको मुख्तलिफ दाना खिलाना पड़ता है और मिक्स दाना भी होता है इनके लिए, बाजरा भी होता है, सरसों मिक्स होती है इनके लिए। ये देखें, ये कितनी खुशी से खा रहे हैं। ये क्या क्या है? इसमें सरसों होती है, गंदम होती है, बाजरा होता है और चली के ये वाले दाने होते हैं मकई के। तो शौक़ से खाते हैं ये। और अक्सर इनको मुंह से फिर रोटी भी खिलानी पड़ती है। तो ये आप मुंह से कैसे खिलाते हैं? मुंह से ये ऐसे खिलाते हैं कि अब क्लोज करना, यूँ मुंह में रखिए, क्लोज करना चाहिए। एक सेकंड, क्या जो बोला, ये आप मुंह से इसको दाने खिला रहे हैं। नाज़रीन देखिए, हैरत अंगेज। ओए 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 ये ओए। मोहब्बत है। ये परिंदे में वफा है, इसलिए मोहब्बत हमें इससे है। क्योंकि हमारी ये जो है ना, जितनी भी परेशानी हो, जितना भी कुछ हो, इनके साथ हम टाइम गुजारे ना, हमारा सारा जो है ना टाइम अच्छा गुजर जाता है। दुनिया की परेशानियों से अच्छा ही इनका शौक़ कर लें। ये देखना, कोई डर नहीं है, कोई कुछ नहीं है। नाज़रीन, मेरे लिए ये पहली मर्तबा इत्तेफाक है कि मैं किसी परिंदे को इस कदर मोहब्बत से जो है वो दाना खाते हुए देख रहा हूँ और इतनी चाहत के साथ जो है मालिक भी खिला रहा है। और मैं इसको इधर फेंकूंगा, फिर मेरे पास ही आएगा। शूटर है, शूटर है, शूटर ओए। ये अभी बिल्कुल मासूम है, फिर भी इसको इतनी पहचान है कि मेरा मालिक किधर मुझे आवाज़ दे रहा है। अभी इसकी उम्र कितनी है? इसकी उम्र 40 दिन है। 40 दिन अभी इसकी उम्र है नाज़रीन। और माशाल्लाह से जो इसकी वफ़ा है वो आप भी देख रहे हैं। और यहाँ पर इंसान बरसों गुजार देते हैं लेकिन इंसान ही इंसान को डस लेता है। ये थी आज की वीडियो, इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। जी जी। अक्सर कह रहे होंगे कि भाई ये बड़ा कबूतर है, अगर जो शौकीन होंगे ना उनको पता होगा। ये यहाँ से पता चलता है कि बच्चा कितना छोटा है, कितना बड़ा है। ये 10 पर होते हैं यहाँ तक। अगर इसने एक भी कम किया होगा तो फिर ये 40 दिन से ऊपर का होगा। अभी लेकिन गिनवा देते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ये 10 पर अभी हैं पड़े। अभी 40 दिन का मतलब क्या हुआ है, हाँ जी 45 दिन का होगा। ये एक पर निकाल देगा अपना, एक बार इसका कम हो जाए। हाँ जी कम हो जाएगा, फिर ये अपनी उम्र में बढ़ता जाएगा। सही। अच्छा, इनकी वैसे तबई तौर पर कितनी उम्र होती है? इनके अक्सर देखा गया कि 10 साल तक जो है ना कबूतर साथ होते हैं। उसके बाद वो बुजुर्गी में जिस आते हैं फिर वो उड़ना कम उड़ते हैं, वो फिर कम उड़ते हैं, फिर इस तरह ऐसा ऐसा कम होती होती वो फिर डेथ हो जाती है उनकी। बहुत अच्छा। इनको कोई बीमारियां वगैरह भी लाक होती हैं? बीमारियां नज़ला वगैरह, जिस तरह लकवा वगैरह हो गया तो अक्सर फालिज वगैरह हो जाता है परों में। तो उसका क्या इलाज होता है? उनका इलाज यही होता है कि गर्म दवाइयाँ होती हैं जिस तरह के, और क्या नाम है, कोई नुस्खे होते हैं जिस तरह देसी नुस्खे हो गए, देसी घी वगैरह हो गए, बादाम वगैरह हो गए, इस तरह की फीड करवानी पड़ती है। मछली वाले कैप्सूल हो गए, और काफ़ी जो होते हैं ना इनमें खुराक होती है वो देनी पड़ती है। देसी घी भी खिलाना पड़ता है, शहद वगैरह भी देना पड़ता है। अभी शूटर ये आपके पास बैठा ना, आवाज़ दूर से दूंगा मेरे पास, ये पूरा ना शूटर है। देखते हैं नाज़रीन ये अपने मालिक की तरफ उड़कर जाता है या नहीं। और ये उड़कर चला गया। वाह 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 वाह, क्या बात है। ये क्या करते हैं बहुत। तो ये बच्चे है, इसको इतनी पहचान है। जब ये तकरीबन 2 मंथ का पूरा हो जाएगा ना, या 3 मंथ का, फिर ये किसी के पास भी नहीं जाएगा। ये अभी आपके पास जिस तरह बिठा देता हूँ इस तरह 1 सेकंड भी नहीं बैठेगा ये। बकाया बहुत मोहब्बत है हमें इनसे, परिंदों से बहुत, इतनी कि जिसकी कोई याद नहीं है। और इन्हीं से दिल लगाया हुआ शुरू से ही। वैसे कहीं और भी लगा? नहीं, बस अभी इनके अलावा कुछ भी नहीं है, क्योंकि इनसे टाइम नहीं मिलता। यही बहुत हमें टाइम दे देते हैं, यही हमारे लिए मोहब्बत है कि हमारे पीछे भाग। इनको फ़ोन शोन भी नहीं करना पड़ता? हाँ, अभी देखना मैं इनको पीछे भगाता हूँ, ये पीछे भी भाग लेगा।
ओए गंदे, सारे तो नीचे भी गिरा रहे हो, तुम्हें खाना नहीं आता। जो पसंद नहीं होता, जो चने जो है ना ज़्यादा मोटे हो ना, वो नहीं ये खा सकते, फिर वो गिरा देते हैं। पसंद का दाना खाते हैं ये। नाज़रीन 40 रोज़ अभी इस परिंदे की उम्र है और माशाल्लाह इसकी वफ़ा जो है वो आप देख रहे हैं, अपने मालिक से प्यार दे सकते हैं। और यहाँ इंसान बरसों गुजार देते हैं लेकिन लोग डसने से बाज नहीं आते। अपने और अपने प्यारों का बहुत सा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी नई किसी दिलचस्प वीडियो के साथ। हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना और इंशाल्लाह आपसे फिर किसी वीडियो में मुलाकात होती है। तब तक इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। अच्छा नाज़रीन, हम यहाँ पर इंटरव्यू कर रहे हैं और यहाँ पर एक नौजवान हमें आकर मिला है और इसके पास भी ये कबूतर इस तरीके का एक मौजूद है। इससे भी ज़रा गपशप करते हैं। कबूतर मियाँ, मुझे बताओ क्या नाम है? इसका नाम क्या है? कालू इसका नाम है। कालू क्यों रखा हुआ है? काल और प्यार से कालू बुलाते हैं सारे। प्यार से कालू। अच्छा, आप इसको अभी ट्रेन कर रहे हैं? जी जी। अच्छा, कितने अर्से में ट्रेन हो जाएगा और कैसे ट्रेन कर रहे हैं? मैं तो अभी अपने भाई से सीख रहा हूँ। सीख रहे हैं? जी, अफलान भाई से। अभी ज़रा देर है, अब इसको तीसरा दिन है मेरे पास फ़िलहाल। सही। जी। तो ये क्या क्या करना सीख चुका है? अभी तक तो इसकी छोटी सी ट्राई हुई है। अभी तो सिर्फ ये कंधे पे बैठता है और कंधे से हाथ पाता है बस। वाह जी वाह। ये नाज़रीन कंधे पे मेरे भी बैठ गया और बड़ा मज़ेदार प्यारा कबूतर है जी। अच्छा हाँ, ये बातें शातें भी कर रहा है मेरे साथ। कोई बातें शातें गपशप लगाओ यार। हाँ जी, क्या नाम है? थोड़ा जा करी कैमरे दे नेड़े आना ज़रा। देख। हाँ जी, क्या नाम है? नाम तो बताओ यार। कालू। बताओ यार, आप बताओ ना। ना तो दस के काका नहीं दसना। नाज़रीन नाम तो ये बंदा बता नहीं रहा। बहरहाल जी, अच्छा जी, आप मुझे ये बताइए शौक कब से पड़ा आपको? ये छोटे बचपन से शौक है, लेकिन तो आप खुद बचपन में हो यार? जब छोटे थे ना। अब तो ज़रा बड़े हो बड़े गए। हो गए हैं? जी, अब तो बड़े हो बड़े हो गए कह रहे हैं, जब छोटे 5 साल से शौक आ रहा है। पहले कितने कबूतर पाले हैं? मेरे पास तो 6 बजे पहले से अब नहीं है, अब तोते हैं सिर्फ। अब सिर्फ तोते हैं? जी। चले जी, इनके बात होते हैं और ये वाइल्ड लाइफ वालों को पता नहीं चलना चाहिए कि इनके बात होते हैं। मेरे बस चले पता लग जाए तो कोई मसला नहीं है। ऑस्ट्रेलियन तोते। चलो ठीक। जी।